हाय दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे नेक्स्ट वावल ओ। ओ के दो साउंड्स होते हैं। पहला साउंड होता है ओ, जैसे ओ फॉर ऑरेंज, ओ फॉर ऑस्ट्रिच। अब दूसरा साउंड सुनते हैं। ओ का दूसरा साउंड होता है ओ। ये है लॉन्ग ओ साउंड, जैसे ओ फॉर ओशन, ओ फॉर ओवल। चलो दोनों साउंड्स एक साथ सुनते हैं। ओ जैसे ऑरेंज, ओ जैसे ओशन। आज मजा आया ना? आज हमने सीखा लेटर ओ के दोनों साउंड्स। अगली वीडियो में हम पढ़ेंगे लेटर यू। तब तक के लिए कीप अपस्किलिंग, कीप ग्रोइंग। बाय।